दोस्तों, इस पैशन प्रो बाइक का पेट्रोल ख़त्म हो गया था और कुछ दूर 1 किलोमीटर इन्होंने चौक पे चलाया होगा। तो इसके बाद फिर पेट्रोल वाले के पास गए और पेट्रोल डलवाया इसमें कम से कम 1 लीटर। लेकिन जब बाइक स्टार्ट करने लगे तो बाइक स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इसके लिए मेरे पास जो अब आए तो मैंने भी किक मारा इसको चौक लगा के। ये देखिए, ये जो चौक होता है, ये चौक इधर लगता है ऊपर। तो चौक लगा पे भी मारा, तो चौक लगाने के बाद भी ये स्टार्ट नहीं हुआ। फिर मैंने प्लग खोल के देखा इधर से, देखिए हमारे पास प्लग का रेंज भी है। मैंने इसे प्लग खोला, प्लग खोलने के बाद देखा कि प्लग में कार्बन है, तो इसे भी मैंने साफ़ किया और फिर मैंने लगाया। मैंने चेक भी किया प्लग, तो प्लग में करंट बिल्कुल ओके दे रहा है, यानी कि प्लग बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक है। तो लास्ट मैंने सोचा कि अब देखता हूँ इसका ये कवर खोल के। बाहर से तो हम खोल नहीं सकते हैं, इसका जो पेट्रोल पाइप होता है, देखिए ये जो कवर लगा हुआ होता है, तो पेट्रोल पाइप हम इधर से खोल नहीं सकते हैं, थोड़ी दिक्कत होता है खोलने में। तो इसके लिए मैंने सीट खोल के मैंने इस कवर को खोला। आप यहाँ से खोल सकते हैं, एक नट यहाँ होता है और एक नट यहाँ पे होता है। इसे खोलने के बाद इसमें करना ये होता है कि आपको पेट्रोल चेक करना होगा। ये रिजप ऊपर आएगा, रिजप में हम चेक करते हैं तो देखिए ये पेट्रोल अभी इसमें नहीं आ रहा है, हल्का हल्का बूंद बूंद चू रहा है, जबकि इन्होंने 1 लीटर पेट्रोल डलवाया है। तो इसमें हम करेंगे क्या, इस तरह एक पाइप लेना है और पाइप लगा के इसमें हमें पेट्रोल को ऑन रखना है। ये कई बार इस तरीके से होता है, ऐसा दिक्कत होता है। बात ये होती है कि टंकी में एयर बन जाता है। जब हम चौक में चलाते हैं तो टंकी में एयर बन जाता है। इस तरह लगा के पेट्रोल को हम यहाँ ऑन रखेंगे और फूंक मारेंगे इधर से, मुंह से फूंक मारने के बाद देखते हैं कि क्या पेट्रोल आता है या नहीं। देखिए मैंने फूंक मारते ही देखिए ये पेट्रोल आने लगा, बिल्कुल क्लियर पेट्रोल आने लगा। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। हम ये सोचते हैं कि पेट्रोल मैंने डलवाया, आखिर स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा, स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा। तो बात यही होती है कि चौक में चलाने के बाद टंकी में एयर बन जाता है, तो एयर की वजह से ये पेट्रोल नीचे गिर नहीं पाता है। पेट्रोल नीचे गिरने के लिए भी उसको ऊपर एयर चाहिए। जब इसमें ज़्यादा एयर बन जाता है तो पेट्रोल नीचे ठीक से आ नहीं पाता है। तो हमें यही काम करना होता है। तो अब यहाँ से भी दिखा देता हूँ मैं, देखिए ये क्लियर आ गया। इसको लगा के अब हम इसे स्टार्ट मारते हैं। तो बाइक वाले भाई साहब भी काफ़ी परेशान हुए, लेकिन स्टार्ट नहीं हुआ। अब देखते हैं, चाबी इतना कुछ करने के बाद बाइक स्टार्ट हो गई। इसी तरीके से आप भी स्टार्ट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको इस वीडियो से फ़ायदा होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।